फ्रेंड्स, कैसे हो? अच्छे हो? ओके। और आप रोते हो? कभी रोते हो? कैसे आवाज करते हो? करते हो ना? हंसते कैसे हो? हा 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 हा। ये क्या होती है? साउंड्स। ये क्या होती है? साउंड्स। साउंड्स आवाजें क्या होती है? आवाजें। कभी आप बिल्ली को बोलते सुना है? कैसे करते बिल्ली? बिल्ली कैसे करते? म्याऊ। तो आज हम क्या करेंगे? क्या सुनेंगे आज हम? साउंड्स ऑफ एनिमल्स। ये जो एनिमल्स है वो कैसे साउंड करते? ओके, चलो आप सुनो। कैट। बिल्ली कैसे करती है? डॉग। डॉग कैसे करता है? बो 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 बो। ऐसे करते हैं ना? यस। आपने कभी डॉग को देखा है? काव। काव कैसे करती है? काव क्या होती है? गाय। चिकन। Sheep. Sheep. कैसे करते हैं? सुना आपने कभी sheep को बोलते हुए? क्या बोलते हैं? कैसे sheep भी बोलते होंगे? ओके? Horse. Horse कैसे करता है? देखा किस horse को बोलते हैं? ओके। Pig. हाँ। कैसे करता है? Donkey. Donkey कैसे करता है? ओके?